हेलो एवरीवन। 5 अक्टूबर को डब्ल्यूएचओ ने एक रिपोर्ट में बताया है कि इंडिया की 4 कफ एंड कोल्ड सिरप अनसेफ है यूज़ करने के लिए। इस वीडियो में आपको डिटेल में बताऊंगा वो रिपोर्ट क्या है, उन मेडिसिन का नाम क्या है और मेडिसिन के अंदर ऐसी क्या सब्सटेंस है जिसकी वजह से गामिया में 66 चिल्ड्रंस की डेथ हो गई है। एंड तक वीडियो को ज़रूर देखना। डब्ल्यूएचओ ने ये रिपोर्ट जारी की है और इसमें उन 4 मेडिसिन का नाम है जो कि है प्रोमेथाज़ाइन ऑरल सॉल्यूशन, कॉफेमैन बेबी कफ सिरप, मेकॉफ बेबी कफ सिरप एंड मैग्रेपेन कोल्ड सिरप। ये 4 वो कोल्ड एंड कफ सिरप है जिसकी वजह से 66 चिल्ड्रंस की वहाँ डेथ हुई और इन सभी को एक ही कंपनी मैन्युफैक्चर करती है, वो है मेडन फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड, हरियाणा, इंडिया। इस रिपोर्ट में डब्ल्यूएचओ ने कहा है कि इन 4 मेडिसिन में एक्सेस ऑफ डाई इथिलीन ग्लाइकोल एंड इथिलीन ग्लाइकोल प्रेजेंट है जिसकी वजह से ये इतनी फेटल मेडिसिन है और टॉक्सिक है ह्यूमंस के लिए। इस रिपोर्ट में ये भी बताया गया है कि इसके कौन कौन से इफ़ेक्ट्स होते हैं, जो कि है एब्डोमिनल पेन, वॉमिटिंग, डायरिया, हेडेक, एक्यूट किडनी इंजरी विच में लीड टू डेथ। और अगर हम और जाएँ नीचे, इस रिपोर्ट में ये भी बताया गया है कि स्पेशली चिल्ड्रंस में ये मेडिसिन काफ़ी डेंजरस है और इसको चिल्ड्रंस से दूर ही रखना चाहिए, उन्हें नहीं देनी चाहिए। एंड इस मेडिसिन से चिल्ड्रंस में इंजरी देखी गई है, सीरियस इंजरीज देखी गई हैं और कुछ चिल्ड्रंस की तो डेथ भी हो गई है इस मेडिसिन को कंज्यूम करने के बाद। ये मेडिसिन इंडिया और भी कंट्रीज़ में प्रोवाइड करता है, तो इसीलिए डब्ल्यूएचओ ने कहा है कि सारी कंट्रीज़ को इस मेडिसिन पे पहले रिसर्च करें और ऐसे ही रिकमेंड मत करें, ये डेंजरस हो सकता है। एंड साथ में कहा है प्लीज़ डू नॉट यूज़ देम। सो दैट्स ऑल फॉर द वीडियो, होप यू लाइक इट, सब्सक्राइब टू द चैनल।